हेलो एवरीवन, मैं नीतीश। आप देख रहे हैं एग्जाम ट्रिक। रेलवे ग्रुप डी पैनल बड़ी खुशखबरी आया है आरआरबी मुंबई जोन से। मुंबई जोन ने पैनल पार्ट 2 है वो जारी कर दिया है। चेक करें कौन सा पोस्ट एंड डिवीजन मिला किसे। पैनल 1 का पोस्ट डिवीजन भी हो गया है अलॉट, बाकी जोन का कब। ऑफिशियल नोटिफिकेशन के साथ इन सभी टॉपिकों पे चर्चा करेंगे। ज़्यादा न समय लेते हुए दोस्तों चलते वीडियो की। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी कर ले और साथ में बेल आइकन दबाएं लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए। दोस्तों जैसा कि आप डिस्प्ले पे देख सकते हैं, मैंने जो है आरआरसी मुंबई का ऑफिशियल जो है वेबसाइट ओपन कर रखा है। क्लिक है टू व्यू अलॉटमेंट डिटेल ऑफ कैंडिडेट इन पैनल 1। इस पे क्लिक करने के बाद जो है आपका अलॉटमेंट जिन कैंडिडेट का हो गया पैनल 1 का, वो अपना जो है स्टेटस चेक कर सकते हैं। अलॉटमेंट डिटेल फॉर लेवल 1 पोस्ट अगेंस्ट नोटिफिकेशन नंबर 02/2018 फॉर द ईयर 2018-19। यहाँ पे आपको रोल नंबर डालना है। उसके बाद जो आपको डेट ऑफ बर्थ अपना डालना है, सबमिट करना है। वहाँ से आपको जो है आपका डिवीज़न और पोस्ट कौन सा मिला वो दिखा देगा। उसके बाद हम देखते हैं दोस्तों जो अभी पैनल 2 का रिगार्डिंग जो है नोटिफिकेशन आया। वेस्टर्न रेलवे रिक्रूटमेंट सेल मुंबई डिक्लेरेशन ऑफ प्रोविजनल पैनल पार्ट 2 CN 02/2018। फर्स्ट पॉइंट में बोला जा रहा है रेलवे रिक्रूटमेंट सेल वेस्टर्न रेलवे हैज डिक्लेयर्ड द प्रोविजनल पैनल पार्ट 1 ऑफ 4050 नॉन PWD कैंडिडेट ऑन 8/5/2019। केसेस ऑफ सम ऑफ द कैंडिडेट वे केप्ट pending now on completion of the formalities as per the procedure laid down by railway board. Railway recruitment cell western railway further declare the panel part 2 of 805 non-PWD candidate on 28/6/2019. The detail of these provisionally impaneled candidate are एज अंडर UR 348 OBC 275 SC 117 ST 60 और अप्रेंटिस के 5 टोटल जो है 805 कैंडिडेट का जो है पैनल पार्ट 2 में जो है डिक्लेयर किया गया है। इन सभी कैंडिडेट का जो है कुछ फॉर्मेलिटीज़ बाकी था, इसलिए इन सभी का जो है मेरिट लिस्ट में पैनल पार्ट 1 में नहीं आ गया था। इनका जो है मेरिट लिस्ट में नाम रखा गया था, ऑफिशियली पब्लिश नहीं किया गया था। आफ्टर जो है एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया वो फुलफिल करने के बाद जो है आरआरसी ने इन सभी का जो है पैनल पार्ट 2 में लिस्ट में पब्लिश किया है। उसके नीचे जो नोट में है NB रिजल्ट ऑफ सम ऑफ द नॉन PW कैंडिडेट स्टिल कीप पेंडिंग and has not been declared and shall be declared at a later stage subject to fulfillment of all laid down document। कुछ कैंडिडेट का जो है रिजल्ट नहीं डिक्लेयर किया गया है, उनका जो है जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है वो फुलफिलमेंट नहीं हो रहा लेट डाउन जो आरआरबी का रिक्वायरमेंट है, इसलिए उनका जो है रिजल्ट अभी डिक्लेयर नहीं किया गया है। उसके सेकंड पॉइंट में बोला जा रहा है कि PWD कैंडिडेट का जो है रिजल्ट वो डिक्लेयर किया जाएगा लेटर बाद में। सेकंड में बोला जा रहा है अलॉटमेंट पोस्ट डिवीजन जो है वो डिसाइड होगा। एबिलिटी जो वैकेंसी कितनी है, किस डिवीजन में, मेडिकल फिटनेस क्या कैसा है आपका पोस्ट के अकॉर्डिंग, और आपने जो है एप्लीकेशन में क्या प्रीफ्रेंस डाला है उसके अकॉर्डिंग जो है आपको डिवीजन और पोस्ट मिलेगा। आपका जो है जिस डिवीजन में आपका अलॉटमेंट होगा उस डिवीजन से आपका अपॉइंटमेंट लेटर भेज दिया जाएगा। आपको रैंक और मेरिट जो है बाद में जो है आरआरबी अपने पब्लिश कर देगी, घोषित कर देगी। और इम्पोर्टेंट इंस्ट्रक्शन इसमें कुछ इम्पोर्टेंट नहीं है। और आप जो है जो भी कैंडिडेट शॉर्ट लिस्टेड हो उनको एग्जाम ट्रिक परिवार से बहुत बहुत बधाई हो, कांग्रेचुलेशन। मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो है आपको लिंक शेयर कर दूंगा, वहाँ से भी आप अपना रिजल्ट चेक कर सकते हैं। जिनका पैनल 1 में रिजल्ट है वो अपना जो है पोस्ट और डिवीजन जो है अलॉटमेंट हुआ वो चेक कर सकते हैं। और दोस्तों बाकी जोन की बात करें तो जल्द ही 15 दिन के अंदर सभी जोन जो है ग्रुप डी का पैनल लिस्ट जारी कर देगी। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो लाइक और शेयर जरूर करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग वीडियो।